हेलो गाइस, आप देख रहे हैं ओम स्टेशनरी शॉप चैनल। गाइस ये क्यूब आ गए हैं, ओम स्टेशनरी शॉप पे क्यूब आ गए हैं और बहुत ही फास्ट चलने वाला क्यूब। और इस तरह से देखिए पिरामिड में भी ये आपका क्यूब मिल जाएंगे। ये बहुत सुंदर लग रहा है क्यूब। आप ओम स्टेशनरी शॉप पे संपर्क करें और ऐसा डिजाइनर जो क्यूब यहाँ से प्राप्त करें। और टिकाऊ और रेट सही रेंज में आप यहाँ से क्यूब प्राप्त करें। बहुत सुंदर और बहुत ही सरल इसी तरीके से बिल्कुल घूमने वाला आप ये बना सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छे हैं, आप जैसे जहाँ उसे घुमा सकते हैं। ओके गाइस, थैंक यू।